अगला किसे है, कौन है भाई, कौन है ये मेरा, पूछना चाहिए कुछ। अस्सलाम वालेकुम बेटा। बेटा आवाज आ रही है बेटा, माजरत आपने पूरा दिन वेट किया बेटा, थैंक यू सो मच जी। पूछिए बेटा। बेटा इसमें जो है ना स्पीड होगी वो होगी ग्रोथ स्पीड। बेटा नहीं नहीं नेट नेट सॉरी नेट स्पीड नहीं, ग्रोथ स्पीड देखी जाती है, लेकिन उसमें एक्यूरेसी बहुत मैटर करती है साथ साथ। लेकिन मसला ये कि पैराग्राफ वो चेंज करके देंगे। आप जो टाइपिंग मास्टर में प्रैक्टिस कर रही हैं वो एक ही पैराग्राफ की आप बार बार प्रैक्टिस कर रही हो, तो आपकी स्पीड मेंटेन हो रही है। आप हर बार पैराग्राफ चेंज करें फिर आपकी स्पीड सारी डाउन हो जाएगी। समझ आ रही बेटा? और साथ वर्बल वर्बल नॉर्मल की प्रैक्टिस कर रही हैं आप? और उसकी एकेडमी की तैयारी भी कर रही हैं, टाइपिंग और वर्बल नॉर्मल की आपने नोट्स बनाए हैं साथ? और इंटरव्यू की तैयारी भी साथ साथ करनी है आपने, ठीक है बेटा? बाकी सही जा रही है। और कोई सवाल पूछना तो पूछे बेटा। जी इंग्लिश की, इंग्लिश की बेटा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करेंगे तो हो जाएगा बेटा। प्रैक्टिस करेंगे ना बार बार तो हो जाएगा, मुश्किल नहीं है, हो जाएगा बेटा। प्रैक्टिस करेंगे तो हो जाएगा बेटा। और की चीज पूछनी है बस? ओके बेटा, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। देखिए सिविलियन की जॉब्स है ना उसमें आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इंग्लिश की। इंग्लिश आएगी तो इंटरव्यू पास होना सिविलियन का, वरना पास नहीं होना, क्योंकि वहाँ बड़ी चीज़ की ग्रिप है, राइट। और हमारा स्टूडेंट राइट साथ साथ पिक्चर अपनी सेंड कर रहा है, कह रहा है मैं टॉपर हूँ, मेरी तस्वीर दिखाएं भाई, ठीक है। तो इसकी भी तस्वीर दिखाते हैं, राइट। और अल्लाह ताला आसानी करेगा, मेहनत करो, स्ट्रगल करो, हो जाएगा। देखते हैं, चलो हम कह रही हैं, अल्लाह हाफिज़।